أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آپ نے جو سوال کیا ہے کہ نواز شریف کو کون قتل کرے گا اور کب قتل کرے گا, اس بارے میں تو انہوں نے نہیں بتایا کہ ہمیں اللہ نے آ کر خواب میں یہ بھی بتا دیا ہے کہ کس دن قتل کرے گا کوئی نواز شریف کو اور قتل کرنے والا کون ہوگا, اس بارے میں خبر نہیں. ہاں, اویس نصیر نے اتنا یہ ضرور کہا ہے, یعنی کنفرم کر دیا ہے کہ ان سب کو اللہ نے بتا دیا ہے خواب کے اندر کہ 20 جنوری سے پہلے پہلے کوئی اس کے ساتھ ہاتھ کر جائے گا, نواز شریف کو قتل کر دیا جائے گا اور 20 تاریخ تک اللہ کا عذاب جو ہے وہ آ جائے گا. نعوذ باللہ من ذالک. ٹھیک ہے, باقی جتنا انہوں نے کہا ہے میں نے صرف اتنا ہی بتا دیا ہے. ہاں, آج کی جو ویڈیو ہے ہم جو بنانے جا رہے ہیں یہ ہے کہ اس چیز کا جواب, جو ویڈیو بنائی ہے اویس نصیر نے, ارجنٹ میسج ٹو آرمی چیف آف پاکستان اینڈ ISPR, پھر نیچے لکھا ہے محمد قاسم امام مہدی. اب ذرا سماعت فرمائیں, یہ اویس نصیر کہتا ہے, یہ لنک میں نے دے دیا ہے, اس کو آپ لکھیں گے تو یوٹیوب پر یہ ساری چیز آ جائے گی. کہتا ہے کہ سن لیں, کون؟ آرمی چیف, چیف آف آرمی سٹاف, خاص کر اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے ادارے بھی سن لیں کہ آپ سب پر فرض اور لازم ہے. کیا چیز؟ یہ ثابت ہو چکا کہ محمد قاسم امام مہدی ہیں, اللہ کی طرف سے صریح حکم آ چکا ہے, یعنی ان سب کو جن کا میں نے نام لیا کہ آ کر ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں. پھر کہتا ہے پاک آرمی چیف, چیف جوائنٹ کمیٹی, اسٹیبلشمنٹ ادارے, تمام علماء, تمام جماعتوں کے سربراہان پر لازم ہو چکا ہے کہ امام مہدی کی بیعت کر لیں. اگر وہ فوراً سے پہلے یہ کام نہیں کرتے تو اللہ کی قسم اللہ کے عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے, اللہ کا صریح حکم آ چکا ہے. اب مجھے دوست جو کمنٹس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو کیا جواب دوں کہ اخلاق کسے کہتے ہیں؟ اچھا, آپ یہ بتائیں کہ جو اتنا بڑا جھوٹ بولے, جس مکار کو اتنا پتہ بھی نہ ہو کہ اللہ کا صریح حکم جو ہے اس کا کیا معنی ہے, جس کو قرآن پاک کی آیات کے بارے میں خبر نہ ہو کہ کون سا حکم اللہ کا صریح ہے یا کون سی آیت جو ہے وہ صریح ہے, کتنی آیات متشابہات میں سے ہیں اور کتنی آیات جو ہیں وہ محکمات میں سے ہیں, یا محکم آیت کا کیا حکم ہے اور متشابہ آیت کا کیا حکم ہے. اس نے بڑی جلدی سے کہہ دیا کہ اللہ کا صریح حکم آ چکا ہے. بھائی, کہاں سے اللہ کا صریح حکم آ چکا ہے؟ جو تمہاری خوابوں میں آیا ہے وہ اللہ ہے, اس کو اللہ مان لے؟ نعوذ باللہ من ذالک. جس طرح کہ تمہارا پیر کہتا ہے کہ اللہ بھی آیا تھے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے تھے میرے بارے گل کر کے, تھے پھر دونوں ہی چلے گئے, یہ اللہ کی گستاخی کرنے والے, اللہ کے رسول کی گستاخی کرنے والے. ان کو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کن چیزوں سے پاک ہے, کون سی چیزیں ہیں جو اللہ کی شان کے لائق ہی نہیں ہیں. اس طرح کوئی کہے کہ وہ دونوں آئے وہ دونوں چلے گئے, لہذا ایسے شخص کو کیا حق حاصل ہے کہ لوگ اسے امام مہدی کہیں, اور پھر جو یہ کہے کہ ساری امت جو ہے وہ شرک میں پھنسی ہوئی ہے اور اس کی اقسام میں پھنسی ہوئی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. اور یہ اویس نصیر یہ بھی کہتا ہے کہ آرمی چیف کافر ہو گیا ہے اللہ کی آیات کو جٹلا کر.
ठीक है, वजीर आजम, सदर, एस्टेब्लिशमेंट, तमाम उलमा, कहता है जी वो काफिर हो चुके हैं। और कहता है जिस तरह कुफर शिरक शहर मक्का में था नबी पाक अलैहिस्सलाम की बेसत से पहले, वही कुफर और शिरक जो है वो पाकिस्तान में आ गया है। अब इनको क्या कहें? आप लोग तो कहते हैं कि जी इनको बदबख्त, जलील, कमीना, दज्जाल, कजाब, अल्लाह का दुश्मन, दीन का दुश्मन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन, वतन अजीज पाकिस्तान का दुश्मन, और पाकिस्तान का गद्दार और आर्मी का गद्दार ना कहो। अच्छा ठीक है, अगर मैं ये बात ना कहूं तो आप ही बता दें फिर, इसे क्या कहूं? चले मैं नहीं कहता, या तो फिर आप कह दें, मान लिया मैं एक दिन नहीं कहता इनको, तो फिर आप कह लें, क्या कहेंगे आप इनको कि ये सच बोल रही है, पाकिस्तान बर्बाद हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, जिस तरह ये कहता था कि पाकिस्तानियों ने ऐसा अजाब कभी ना देखा होगा। इसी किसी ने सवाल पूछा कि जखीरा फिर जमा कर ले, अनाज को अल्लाह का अजाब आ रहा है 20 तारीख को। उसने कहा ये हमने क्या करना है, ये तो हुकूमत का काम है कि ये साथ कह रहा है कि अल्लाह का अजाब हुकूमत के खिलाफ आ रहा है, तो वो गले जड़े बचे रहेंगे। यार किस तरह यार तुसी अल्लाह दे बंदे हो, और साढ़े भाई हो तुसी यार, और छोटे भाई हो या वड्डे भाई हो, मेहरबानी फरमाओ यार, इसनों सीरियस लो, इंदे ते गौर करो, फिक्र करो, ठीक है। एक खाता बिल्कुल गौर करवाओ, किन्नू तुसी इमाम मेहंदी मान रहे हो, ते किन्दे बारे शहादतां दे गवाहियां दे रहे ने, और पूरा पूरा पाकिस्तान नूं डरा रहे ने, धमकियां लगा रहे ने आर्मी चीफ नूं, इह धमकी नहीं तो होर की है? सुनो फिर, कहता अल्लाह का सरी हुक्म आ चुका है, ये सरी हुक्म पर ही गुफ्तगू कर ले, कहो इस अवैस नसीर को कि सरी हुक्म पर गुफ्तगू करे, और शिरक पर के पाकिस्तान में शिरक आ चुका है, सारे काफिर हो चुके हैं, इस इमाम मादी के बारे में अल्लाह का सरी हुक्म आ चुका है। क्यों इमाम मादी के नाम को बदनाम कर रही हो यार? अल्लाह का खौफ करो, मैं बार बार कह रहा हूं कि इमाम मादी वो जीशान हस्ती है, उनके नाम पर कुर्बान जाएं, उनकी हस्ती पर कुर्बान जाएं। वो कैसी अजीम शान हस्ती हैं, तो आप किस किस को इमाम मादी बना रहे? कोई कहता जी इसके अंदर सारी निशानियां मौजूद हैं, तो मैंने कहा था ये निशानी मौजूद है कि नबी अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक के साथ ये खिलवाड़ कर रहा है, तो इसको तुम इमाम मादी मान रहे हो यार? फिर ये कि ये पाकिस्तान में लाहौर में पैदा हो रहा है, और तुम कह रहे हो जी इमाम मादी ने लाहौर में ही पैदा होना है? दसो यार, अल्लाह का सरी हुक्म आ चुका है, मानने वाले को अमान दी जाएगी, नहीं मानने वाले को निशाने इबरत बना दिया जाएगा। चलो दसो जाके, आर्मी चीफ नु जाके हाजिर हो जाओ ना कि असं तेन बचाना चाह रहे हैं, कि तू जिल्लत और रसवाई तो बच जा, इबरत निशान ना बन तू। फिर इन ए तीन बारी ये भी लफ्ज क्या है, फिर क्या है? अब वक्त और मोहलत खत्म हो चुके। यार मैं तेन इंदी हर वीडियो च दसना कि ये झूठ की ना, तुसी सुन रहे हो, हुण देखो तुसी इन क्या है, मोहलत खत्म हो चुकी है। मैं यह कहना कि जेड़ा अपने बाप का होंदा ना, वह कदमां ते ठहरदा है, यह बुरा लफज तो नहीं है जेड़ा मैं कह रहा, हूँ देखना जरा के की यह बदबख्त की झूठ बोल रहा है, एक नोट कर लेना। कहिंदा मोहलत और वक्त खत्म हो चुके हैं, मोहलत और वक्त खत्म हो चुके हैं। अपनी वीडियो के अंदर ही की कहेगा कि जाके जरा देखना, वक्त और मोहलत खत्म हो चुके हैं, और ये खुलम खुला ऐलान और खुलम खुला तमाम लोग सुन लें, अल्लाह के फैसले आ चुके, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरी हुक्म है। पहले कहता अल्लाह के फैसले आ चुके, इतों गल खत्म हो गई कि अजाब ठहर गया पाकिस्तान के वास्ते। दूसरी वीडियो जी मैं कल जवाब दिता है, परसों दिता है, वह बरमला तौर पर कह रहा है कि अल्लाह का अजाब रुक नहीं सकता, अल्लाह का अजाब लिख चुका है, और अल्लाह ने खाबा च आके दस छड़ा कि मेरा अजाब आके रहेगा। फिर कहता है कि मैं तो उ कुछ कह रहा जो मैनू अल्लाह ने किया है, तो नाले कहता मैं ये थोड़ा कहना अजाब आ जाए, मैं तो कहना मैं झूठा हो जा, मेरा झूठ साबित हो जाए, तो मैं यह कहा तेरा झूठ होना साबित नहीं, सिर्फ तू ए कह रहे हैं कि मैं अल्लाह ने भी झूठा साबित करा, ना उस बिल्ला मेरे जालिक, क्यों कि तू नाल फिर कही जा रहा, जिन्ना मैनू अल्लाह ने किया मैं ओही तेनू दस छड़िया, अल्लाह ने कहता जी अजाब आ रहा, मैं अजाब लिख दिता, अजाब आ के रहेगा। यार गौर करो, क्या बेवकूफी के नाल सारे ना दिमाग से नहीं भर गया हो ना? अल्लाह ताला ने इंसान अकल सलीम दी है, ठीक है, शख्सियत परस्ती तो
अल्लाह सारे नु बचाए, सिर्फ अल्लाह की पूजा करने की तौफीक अता फरमाए। समझा रही है? कहता कि सरी हुक्म है नबी पाक अलैहि सलाम का कि मेरा बेटा आएगा, चौड़ी पेशानी होगी, ऊंची नाक होगी, हदीस पाक च मौजूद है। अच्छा ये लफज सुनो, जिन्हें भी इस अवैस नसीर नु मनन वाले ने ए दूसरा खिलवाड़ एदा जरा सुनना। जरा पहली वो चीज जिड़ी मैं क्या सी नोट करना, जरा इथे एक ही कह रहा है मोहलत खत्म होगी, हुण दूसरी बात सुनना। कहता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पेशानी चौड़ी होगी, ऊंची नाक होगी, शिरक को खत्म करेगा, शिरक और उसकी अकसाम को रोकेगा। नाल हदीस भी देती है। समझा रही? ए दोनों हदीसा जड़ियां इन दितियां ने। मेरे दोस्तों मैं तुहाडी भलाई चाहना, ज़खीरा हदीस विच किते तलाश कर लो ए अल्फाज के जड़ा मेरा बेटा आएगा जिदी चौड़ी पेशानी होएगी तो नक उची होएगी, वो शिरक और उसकी अकसाम को रोकेगा। यही अल्फाज इनके पीर के हैं जिसको ये इमाम मेहंदी मानती हैं, और यही अल्फाज इनके हैं कि शिरक और उसकी अकसाम। फिर वो इनका पीर की कहता है कासिम, वो कहता मैनू अल्लाह कह रहा है कासम जिनी देर तक शिरक तो उनकी अकसाम तो बाज नहीं आओगे, पाक नहीं होवोगे, तो मेरी मदद नहीं आएगी। मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों, मैं तुहानू फिर भी दोस्त कह रहा, तुसी गालां कढ़ो, तुसी जो मर्जी कहो, मैं तुहानू ये समझाण दिया कि एक हदीस जिहड़ी है पढ़ रहा है, नाल हवाला दे रहा, नैट ते आ रहा है, यार हदीस के जखीरे चो तलाश करो, गूगल ते करो, गूगल ते लिखो ना अल्फाज नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया है। अगर आ जान तो मैं थोड़ा मुरीद हो जाऊंगा, उनका नहीं थोड़ा मुरीद हो जाऊंगा। यार कमाल, तुसी नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे रज रज के जड़े झूठ बोलन उन्हें कज़ाब ना कहां मैं, जड़े धोखा दे नबी पाक अलैहिस्सलाम की उम्मत नूं दज्जाल ना कहां मैं, जड़े सारी उम्मत नूं ते आर्मी चीफ नूं भी मुशरक बना दे, ओ मुशरक कह के खुद काफिर नहीं होए, चलो मैं इन्हों ना काफिर कहां, अगर तो यह खुद काफिर नहीं बने। क्या एक मोमिन को मुशरक कहना, काफिर कहना, वो अगर ना हो तो बंदा खुद काफिर बन जाता है, लेकिन अगर पूरी उम्मत को कोई मुशरक बना दे, पूरी उम्मत को कोई काफिर बना दे, तो फिर क्या, अगर वो मुशरक और काफिर नहीं सारी उम्मत, तो कहने वाला खुद काफिर नहीं। यार इन्हों तो दीन का जर्रा बराबर भी नहीं पता हैगा, इन्हों के हाथ में तुम मतलब कि वो दीन की दी सारिया सलाहियत सारे मुकाम दे देते हैं, इन्हों इमामता देती हैं, ये जुमे पढ़ा रहे हैं, यार अल्लाह के दीन की तजदीद करेगा, ठीक है, फातिमा की इज्जत में से होगा माशाल्लाह, हसन की औलाद में से होगा माशाल्लाह, मेरे खनवादे में से होगा माशाल्लाह, जरूर उसके हाथ पर बैत करो, चाहे बर्फ पर घिसट कर आना पड़े। इस तरह के अल्फाज और भी हैं हदीसे पाक में, ठीक है, जहां पर हदीस है हदीस है, लेकिन जो नहीं मेरे रसूल ने फरमाया, ये कहना जी ए रसूलुल्लाह ने अभी फरमाया तो फिर सुन लो। ये हदीस मुबारका तवातुर की अक्स जो आला किस्म है हदीस पाक में, नबी पाक अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया मन कज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जिसने मेरे बारे क्या कि ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जान बुझ के, वो मैं नहीं फरमाया होवे ते अपना ठिकाना अन करीब दोज़ख च देख ले। मैं केड़ी केड़ी एदी कुफर कुफरियात एदियां जिहड़ियां तुहाडे सामने बयान करा, हुण सुनना जरा। तो क्या आर्मी चीफ रसूलुल्लाह के हुक्म से बालातार हैं? ए कौन कह रहा है? अवैस नसीर, चीफ जस्टिस आईएसआई, अफगानिस्तान के तालिबान, शेख सुदेश, मुहम्मद बिन सलमान, और क्या दुनिया के बड़े जुआमा मसनदे सजाकर बैठे हुए हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से अपने आप को बालातार समझते हैं? यार तू हर किसी कहेंगे जी ये बालातार समझ देना, ये तेरा दिमाग ही जिस वेले खराब है, तेन तेन इस मुकाम ते की बहस करिए, ठीक है, ये तो बौला कुत्ता जरा वह भी योजे अल्फाज नहीं बोलता जेड़े तू बोल रहे हैं। तालिबान नू जाके कहन, शाह सलमान नू जाके कहन कि इमाम मेहंदी साहब आए ने हाथ बैद कर लो, तो वो तो फिर बच के आओ वापस पाकिस्तान के अंदर, क्यों जी? कहता ये सारे लोग जो है ना ये कुफर के मुर्तकिब हो चुके हैं, जब खलीफतुल्ला आ गया उसकी तरफ से अल्लाह की तरफ से सरी हुक्म आ गया, यानी अल्लाह जल्ला मजदुल करीम का नाम
नाल नाल ले जा रहे हैं, कह रहे जी अल्लाह की तरफों सरी हुक्म आ गया, इन पता ही नहीं कि सरी हुक्म किनू कहें अल्लाह और बिलइज्जत का है, तेरे तो कोई वही नाजिल हुई है कि अल्लाह का सरी हुक्म आ गया। तो सुनने वाले भी गौर करो कि अल्लाह का सरी हुक्म की होंगे, ये साढ़े को वक्त नहीं है कि अल्लाह के सरी हुक्म के उत्ते असी मतलब गुफ्तगू कर सकी। बार ला कि ये कुफर कर रहा है, ये कुफर कर रहा है अल्लाह और बिलइज्जत के साथ। अच्छा कहता सरी हुक्म आ गया तो नमाज उसके पीछे पड़ी जाएगी, हुक्म उसका मानना जाएगा, वो जिसको अपना इमाम मुकर करेगा वो इमाम होगा। कौन? कासिम। ठीक है जी, जिहड़ा कहिंदा सारी उम्मत शिरक नाल भर गई है वो कहिंदा उहदे ते सारे आके हाथ ते बैत करो ते उहनू मसनद उत्ते बिठाओ। और दूसरे इदारों को ये बात समझनी चाहिए, जो तू कहता मौका ही खत्म हो गया, मोहलत ही खत्म हो गई, वो वक्त ही खत्म हो गया, तो नाल कई जाने इन्हों समझना चाहिए। अगर समझ नहीं आती तो कुरान समझना चाहिए, अगर कुरान नहीं पढ़ा तो पढ़ना चाहिए। वाह जी ए तबलीग कर रहा जी जनाब। फिर एंड उत्ते आ के कहिंदा है अल्लाह अकबर अल्लाह, कहिंदा कि अल्लाह चाहे ना तो तुहाडे ते पत्थरों की बारिश नाजिल कर दे ते तुहानू घरां दे विच बंद कर दे। कहिंदा अभी भी वक्त है, अभी भी मोहलत है। मैं यही कह रहा सी ना कि जो कोई कुत्ता पागल हो जाए ना तो वह कोनू नहीं पता भी इधर नू भौंकण डिया या मैं इधर नू भौंकण डिया, तो तुसीं कहिंदे हो जी ए अल्फाज इहनू ना कहो, दसो की कहां। अल्लाह ताला दी जात दे बारे ये जो कुछ मर्जी भौंकता रहे ते तुहानू कोई खौफे खुदा नहीं, ते तुसी उलमा नू कहो कि जनाब तुसी इन्हां दे खिलाफ इंज क्यों कहिंदे हो, मैनू यह दसो जिहड़ा कहिंदा अब वक्त और मोहलत खत्म हो चुके, कड्डो इहदी वीडियो सुनो, ते हुण की कहिंदा अभी भी वक्त है, अभी भी मोहलत है, नाले कहिंदा मोहलत और वक्त खत्म हो चुके, नाले कहिंदा है खवास फौरन पहुँच जाएं, अल्लाह की कसम अल्लाह के फैसले हो चुके। सुभान अल्लाह, अभी अभी कह रहा है मोहलत है तो हुण कहिंदा फैसले हो चुके ने, अल्लाह की कसम अल्लाह के अजाब का फैसला हो चुके है। समझा रही है ए कितनी मक्कारी है, तो नाम किदा इस्तेमाल कर रहे हैं अल्लाह सुबहाना हुआ ताला दा मजे नाल कर। लिहाजा पाकिस्तानियों अल्लाह के नाम की तो गैरत करनी चाहिए है ना कि यार एक बंदा उठ के अल्लाह के बारे कैसिया कैसिया चीज़ों की नस्बत अल्लाह की तरफ दे रहा है, और फिर अपने बयान के कितना झूठा पै रहा, कदे कह रहे मोहलत खत्म हो गई है, कदे कहते सारे मुशरक हो गए ना, कदे कहते सारे काफिर हो गए ना, फिर कह रहे कि जी आ जाओ जल्दी आ जाओ आके, मतलब कि सुनहरी मौका है किसी जगह के उत्ते कहते कि इस पीरियड है जल्दी आ जाओ, पहले कह दिता फैसला हो गया अल्लाह ने फरमाता मेरा अजाब आ जाएगा, नाल कहता ग्रेस पीरियड है। ठीक है हूँ देखो, पहले कहता कि मोहलत खत्म हो गई, वक्त खत्म हो गया, तो नाल ही कहता अभी भी वक्त है और अभी मोहलत है, खास जो है वो जल्दी पहुँच जाए, फिर नाल ही कहता है अल्लाह के फैसले हो चुके, अल्लाह का अजाब का फैसला हो चुका है। लिहाजा मेरे भाइयों आप समझते नहीं, आप गौर करें, गौर फरमाएं, किसी से आलिम के साथ बातचीत कर लें कि जो अल्लाह के बारे में इस तरह करे, अभी ये कह रहा है फिर ये कह रहा है फिर कह रहा है मोहलत मिल गई, कभी कहता मोहलत ख़त्म हो गई, अल्लाह का अजाब आ रहा है फैसला हो चुका है, फिर कहता आ जाओ तो बाजोगे, ये अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त की शान के खिलाफ जंग कर रहा है। और कहीं हम भी ना मारे जाएं कि हमने इसको क्यों नहीं पकड़ा, इसको क्यों नहीं समझाया। लिहाजा आर्मी चीफ साहब इन्हां दे बारे ते अल्लाह का अजाब नहीं आएगा, लेकिन ऐ ना होवे कि जो ये अल्लाह के बारे बक रहे ने ते आर्मी चीफ सब खामोश ने कि ते पाकिस्तान ते एवें अजाब ना आ जाए। समझा रही है जी, लिहाजा अल्लाह दे नाम की गैरत और शर्म, नबी पाक अलैहि सलाम दे नाम मुबारक की गैरत और शर्म, आइमा इकराम सहाबा इकराम दे नाम की गैरत और शर्म, ये मुसलमान की शान है। ठीक है, ये मुसलमान की निशानी है, सानू सारे नू चाहिए कि इन दे खिलाफ उठिए और आवाम नू समझाइए कि ये की दजल कर रहे हैं, की मकारियां कर रहे हैं। जो लोग मुझ पर इतराज़ करते हैं, आप बताएं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया ये दुनिया मुर्दार है, इसका चाहने वाला कुत्ता है, नहीं फरमाया? क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को शिर्क से पाक नहीं किया, जैसा कि बुखारी शरीफ में 3657 नंबर हदीस और मुस्लिम शरीफ में 2296
वह इन्नी वल्लाहि मा अखाफु अलैकुम अन तुशरिकु बादी वलाकिन अखाफु अलैकुम अन ततनाफसु फीहा, मुझे अल्लाह की कसम लगे मुझे कोई खौफ नहीं है ऐ मेरी उम्मतियो तुम पर कि मेरे बाद में तुम मुशरिक हो जाओगे। हाँ, खौफ इस बात का है कि तुम दुनिया की मोहब्बत में गुम हो जाओगे। इसी तरह दूसरी हदीस बुखारी और मुस्लिम दी, फिर तीसरी हदीस, कितनी हदीसें हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को शिर्क से पाक कर दिया। ये उम्मत तौहीद है, उम्मत शिर्क नहीं है। और ये नबी पाक अलैहिस्सलाम पर अभी अभी झूठ बोल रहा है, ये कह रहा है कि जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा बेटा जो मां मेहदी होगा वो दुनिया को शिर्क और उसकी अकसाम से पाक कर देगा। कासम को सुनो, कहता मेरा रब बार बार अल्लाह मुझे आकर कहता है कासम शिर्क से और उसकी अकसाम से पाक करो। और पता किसे कहता है शिर्क? तस्वीर लगाना वो भी शिर्क, टैटू बनाना वो भी शिर्क, दो पीस शिर्क हो गया जी, किसी ने गैर अल्लाह को सजदा कर दिया वो भी शिर्क हो गया। यार जिस बंदे नु इन्ना ही पता नहीं होवे उन्हू तुसी मां मेहंदी बनाई जा रहे हो। जेड़े शरीयत तो भज रहे हैं कहता जी मैं अपने अल्लाह नू क्या कहे मेथों नमाजा नहीं पढ़िया जांदियां, कोई आसानी पैदा फरमाओ। फिर कदे कहता कि जी मैं खुद पाबंद नहीं है, कदे कहता मैं खुद मेरे च शिरक पाया जा रहा। यार अल्लाह का ना लभो, खुदा का खौफ करो। इमाम मादी रदी अल्लाह तआला की शान के बराबर किसी को मतलब कि तुम लिया रहे हो, क्या ये जुर्म नहीं है कि इमाम मादी रदी अल्लाह तआला की शान अजमत पर हमला करना, अल्लाह के बारे में कहना कि अल्लाह कहता है ये शिरक मुशरक हो गए? क्या हमें कोई मुशरक कहता फिरे? पूरे पाकिस्तान को मुशरक कह दे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नु मुशरक कह दे, सारिया जमातों नु मुशरक कहता, टोटल मौलवी मुशरक हो गए ना। दसो वो सानू मुशरक कह रहे ने, उन्हां दा पीर जिहड़ा इमाम मांदी है जिहड़ा बनाया है वह लोगों नु मुशरक कही जा रहा कि अल्लाह कहता तुसी मुशरक हो? तो यार सानू कोई हक हासिल नहीं है कि जिहड़ा दज्जाल नु दज्जाल कहीए? कज़ामूरल तज्जालून नबी पाक अली सलाम ने नहीं फरमाया कि कज़ाब होंगे तज्जाल होंगे? हम जो कह रहे हैं आप लोगों के सामने हदीसें रख रहे हैं। लोग कोई कह रहे हैं जी असं मुनाजरा करना है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं तैयार हूं, ठीक है, जो मुनाजरे के कवानीन हैं उसूल हैं उनके जवाबत के तहत अल्हम्दुलिल्लाह हम मुनाजरा करेंगे। इमाम मेहंदी को अपने को लाओ, मुनाजरा करें, लाइव मुनाजरा कर ले। अगर वो कहता है कि मैं नहीं कर सकता, ठीक है, लिख दे अवामुन्नास के सामने, सिर्फ इतना कह दे कि फला मेरी तरफ से मुनाजरा करना चाहता है, उसकी हार मेरी हार, उसकी जीत मेरी जीत, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुनाजरा करने के लिए तैयार हैं। समझा रही है जी? अगर किसी को शौक है तो हम दौड़े नहीं, हम कहते हैं अभी अभी मुनाजरा करो। समझा रही है? इस बात पर मुनाजरा कर लो कासिम बिन अब्दुल करीम झूठा इंसान है, मुनाजरा कर लो। अवैस नसीर की बातों पर आपको इतबार नहीं आ रहा कि ये तजल कर रहा है, झूठ बोल रहा है, ये मकार है? नहीं, अगर इतबार आता तो मैं मेरे साथ मुनाजरा करा दो, मैं साबित करूंगा कि तू मकार भी है अपनी तहरीरों में, तू दज्जाल भी है, तू कज़्ज़ाब भी है। फिर तुम की करोगे? फिर गालां कटोगे मैनू? नबी पाक अली के सलातो सलाम की उम्मत उम्मत तौहीद है, उम्मत शिरक नहीं, मुशरक नहीं है ना। इस वास्ते खुदा का खौफ करो, बस इतना ही काफ़ी है। इस काम को जल्दी करो, फटाफट किनारे लगाओ इस चीज़ को। समझा रहे? मुनाजरे कराने ना मुनाजरे करवाओ, जिस तरह कहते हो खुदा दे वास्ते उम्मत नु पाक कर दो इस फितने दे उत्तों। समझा रही है जी? वह बेचारे का तूफान चढ़ता है, उत्ते नु चढ़ता है, जो सुन लैंदा लोगों को जो डिस्कस होंदी है ना उ जाके रात को नुखाबा आ जाती है। तो कह दिता मैनू रब ने क्या, मैनू अल्लाह ने क्या, क्या अल्लाह के रसूल ने और अल्लाह ने हमें मजहबी तौर पर यतीम बना दिया? इमाम मादी वो ख्वाबा दे उत्ते आएगा? अच्छा जिदियाँ ख्वाबा सच्चिया साबित हो जाए उन्होंने तुम इमाम मेहंदी कह लोगे? जिदा चौड़ा मत्था आएगा उन्होंने इमाम मेहंदी मान लोगे? कमाल बात है यार, तुम यार जिदियाँ मुछा भी ना हो, जिदी दाढ़ी भी ना होने कहो जी इमाम मेहंदी बन गया जी, एदा चौड़ा मत्था हो गया, भावे गंज पिया हो। समझा रही है? भावे गंज पिया हो, दाढ़ी मुन्ना हो, पगड़ी कितने पहन के ना देखी हो, नमाज पढ़ाता जी, उन्हें बेचारे ने की नमाज पढ़ानी है? हाँ जी, वो जरा वीडियो जी है ना जी नमाज पढ़ाता किरात मुबारक की, वो जरा लोगों के सामने करो, कारियों के सामने करो, तो लोग दसन कि इनू किरात भी आती या नहीं, इन्हू नमाज पढ़ने। सब तो पहला कसूर तो उसका यह है कि जो उन्होंने ख्वाब आन लगे ना, एक एंकर ने पूछा कि जो तो पहली दफा अल्लाह का दीदार होया तो अल्लाह के रसूल का दीदार होया, उलमा के नाल जाके मशवरा किया?
जिहड़े ख्वाबां दी तबीर दस्सदे ने, कहिंदा जी नहीं, ते जिन करना ही नहीं फिर उन्हें घर बह के ते फिर दीनों ईमानों ही जाना ना। समझा रही है मेरी गल्लां ते गौर करो। ये उम्मते शिरक नहीं, उम्मते तौहीद है। और बार बार जी सारे काफर हो गए, वो सारे नु काफर कही जा रहे। अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए।